नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर हरिनाथ त्रिवेदी अपने इस यूट्यूब चैनल में एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के साथ सर्दी खांसी के लिए 4 प्रमुख होम्योपैथिक औषधियों का एक कॉम्बिनेशन बताने जा रहा हूं, जिसका सेवन करके आप सर्दी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। इसमें पहली औषधि है एकोनाइट 200, दूसरी औषधि है स्पॉन्जिया 200, तीसरी औषधि है एंटीम टार्ट 200 एवं चौथी औषधि है हीपर सल्फर 200। इन चारों औषधियों को आपको समान मात्रा में मिलाकर पहले दिन 1-1 घंटे के अंतराल पे 2 बूंद सेवन करना है एवं अगले दिन से सुबह दोपहर शाम आप इसका सेवन करें। आप देखेंगे कि सर्दी एवं खांसी से आप बहुत जल्दी छुटकारा पा जाएंगे। आपसे अनुरोध है कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर दे, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।